हेलो डियर पेरेंट्स एंड लवली किड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। वेलकम बैक टू अवर phonics sound class 2. Today we are learn a new phonics sound. So kids, are you ready? So आज हमारी क्लास में सेकंड phonics sound है B. B. This is Mama B. This is baby B. And its sound is B. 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 सो पेरेंट्स, मैं आज आपके लिए बहुत इजी कुछ ड्राइंग्स लेके आई हूँ। ये इजीली आपको घर पर भी अवेलेबल होंगी। ब ब बॉल, ब ब बैट, ब ब बॉटल, ब ब बाइसिकल, ब बैल, ब ब बनाना, ब ब बो, ब ब बैलून, ब ब बैग, ब ब बॉक्स, ब ब bed, b b baby, b b butterfly, b b bus, b b boat, b b bat. सो इस तरह से आप बच्चों को आज फोनिक साउंड बी का फोनिक साउंड ब बच्चों को प्रोनाउंस करना सिखाएंगे, बच्चों को लेटर दिखाएंगे, लेटर से परिचित कराएंगे और उन्हें इस तरह से आप कुछ एक्टिविटीज भी दे सकते हैं। तो आज का हमारा होमवर्क रहेगा कि आपको घर पे बहुत सारी चीजें हैं जो बर्थ से रिलेटेड मिल जाएंगी, वो सारी चीजें बच्चों को दिखाना है और उनकी प्रैक्टिस करानी है। ब बैट, बॉल, बैड, बैग, बॉटल, बुक, ब्रिंजल, बनाना, बेल, ये सारी चीजें आपको घर पर अवेलेबल होंगी। तो उन सबके साथ बच्चों की ब लेटर साउंड की प्रैक्टिस कराइएगा। बी से रिलेटेड आज हमारी टाइम है bird, bird in the sky, bird, bird in the sky, flap your wings and fly so high, flap your wings and fly so high. Yeah. नमस्ते।